दोस्तों ये लड़का इस लड़की को धमकी देकर कहता है तुझे किसी तरह से इस टाइप का तलवार बनाना होगा। लड़की कहती है भैया ऐसा सेम मेरे से नहीं हो पाएगा। तो लड़का कहता है अगर तू ऐसा तलवार नहीं बनाया तो तुझे मारकर इस गांव से बाहर कर दूंगा। इतना कहकर यहाँ से चले जाते। लड़की अच्छी तरह से परेशान हो जाती है और पास वाले जंगल से लकड़ी लाकर उसके लिए तलवार बनाने लगते हैं। अगर आज उसे सेम टू सेम तलवार बनाकर नहीं देगा तो इसे मारकर गांव से बाहर कर देंगे। लड़की उस डर के मारे अपने पूरे जान जीव लगाकर उस तलवार को बनाने लगते हैं। वो लड़का इस गांव के सरपंच का बेटा है। वो अपने मनपसंद की चीज जिसको बनाने के लिए बोल देता है उसको वैसा बनाकर देना पड़ता है। अगर नहीं दिया तो उसे मार पीट कर गांव से बाहर कर देते हैं। इसके कारण ये एक लड़की होने के नाते भी उसका हर एक काम कर देती है। दोस्तों सच बताऊं तो वो लड़का इससे पहले भी अपने पसंद का किवाड़ बनवाया था, लेकिन उसका पैसा अभी तक बाकी है। क्या ये लड़की उसके पसंद का तलवार बनाकर उससे पहले का पैसा और अभी का पैसा ले पाएगी? उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट में 5 बार जय हनुमान जरूर लिख दीजिएगा। आखिरी में लड़की उसे तलवार बनाकर दे देती।